शॉटगन की एक ही गोली से इतने ज्यादा छेद कीव होते हैं। अगर आप शॉटगन के गोली के अंदर देखोगे तो आपको दिखेगा कि ये एक कॉल्ड द्वारा दो हिस्सों में डिवाइडेड है, जिसे वैड कहा जाता है। पीछे का आधा हिस्सा गन पाउडर से भरा होता है और जब फायरिंग पिन प्राइमर से टकराती है तो ये पाउडर बर्न हो जाती है और ब्लास्ट करती है और बुलेट के अंदर प्रेशर वाली गैस बनाती है जो वॉड के पीछे बनती है और वीड को आगे की ओर ढकेलती है और बैरल से बाहर निकलने के तुरंत बाद वेड खुल जाता है और गोलियां फैल जाती है। और यही कारण